हेलो स्टूडेंट्स, वेरी गुड मॉर्निंग. नाउ आई एम रिप्रेजेंटिंग सांदीपनी हायर सेकेंडरी स्कूल राजोदा एंड आई एम योर मैथ्स फैकल्टी. नाउ वी आर डिस्कसिंग चैप्टर फोर्थ रिलेटेड टू क्लास 11th. द टॉपिक्स नेम इज प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन, इट इज PMI, एंड वी आर डिस्कसिंग एक्सरसाइज 4.1 एंड द टॉपिक इज प्रूव द फॉलोइंग बाय यूजिंग प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन फॉर ऑल small n is element of capital N. Here capital N is the natural number, we can say. So the question 12th up to question 11th we have done. Question 12th is a plus ar plus ar square plus and so on plus ar raised to the power n minus 1 is equal to a into r raised to the power n minus 1 in bracket, and in denominator it is r minus 1. Now see, in solution, let p of n is such that a plus ar plus ar square plus and so on plus ar raised to the power n minus 1 equals to a into r raised to the power n minus 1 upon r minus 1. Now you may consider here, let for n is equal to 1, p of 1 is such that, p of 1 क्या है हमारे पास, first term जो कि a है, और उधर RHS में हम n की जगह पर अगर 1 रखते हैं, then it will become a into r raised to the power 1 minus 1 upon r minus 1, that is equal to a into r minus 1 upon r minus 1, so this r minus 1 is now cancelled, which is equal to a now. So we can see that we have taken LHS first term, LHS की first term ली a, और RHS में n की जगह पर हमने 1 रखा, तो RHS को भी हमको solve करने के बाद क्या मिला, a मिला. So a is equal to a, so because LHS is equal to RHS, therefore P1 is true. Now let for n is equal to k is element of any positive integer is assumed it is assumed that p of k be true. If we are assuming that p of k be true, means what we have to do, we have to put n is equal to k everywhere in this statement. Is statement mein humko n ki jagah par k likh karke pure statement ko likhna hai. So now this will become a plus ar plus ar square plus and so on plus a r raised to the power k minus 1 is equal to a into r raised to the power k minus 1 upon r minus 1. Let it be first equation, इसको हमने first equation माना, और फिर इसके आगे हमने लिखा for n is equal to k plus 1 we shall prove that p of k plus 1 is true. ये हमको प्रूव करके बताना है, किसकी हेल्प से, ये फर्स्ट स्टेटमेंट की हेल्प से. तो यहां पर हम p of k plus 1 लिखेंगे. p of k plus 1, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, हमको क्या करना होता है, LHS पूरा एज इट इज लिखना होता है, लेकिन इसके बाद एक टर्म आगे तक जाना होता है. तो a प्लस ए आर प्लस ए आर स्क्वायर प्लस एंड सो ऑन प्लस ए आर रेज टू द पावर k माइनस 1, और फिर जब हम इसको एक टर्म आगे जाना है, मीन्स व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू पुट द वैल्यू n इज इक्वल टू k प्लस 1 हियर. सो k प्लस 1 माइनस 1, so plus 1 minus 1 will be cancelled, so it will become ar raised to the power k, so the next term will be
AR raised to the power K is equal to what we have to prove now. हमको RHS में भी N की जगह पर K plus 1 रखना है. So A into R raised to the power K plus 1 minus 1 in denominator upon R minus 1. In denominator R minus 1 is there. This we have to prove. ये हमको prove करके बताना है. तो हम इसका LHS consider करते हैं. Let us consider LHS of this equation. So LHS is equal to A plus AR plus AR square plus and so on plus AR raised to the power K minus 1 plus AR raised to the power K. ये हमने इसमें से LHS लिया. देखिए यहाँ तक AR raised to the power K तक. अब ये वाला पार्ट देखिए आप. दिस पार्ट ऑफ द इक्वेशन, ये जो पार्ट है ये आपका इक्वेशन वन में मेंशनड है. दिस पार्ट इज हियर इन LHS. तो ये LHS में यहां तक पूरा मेंशनड है. तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, ऐसा लिख सकते हैं. सो वी मे राइट हियर नाउ A इंटू आर रेज टू द पावर K माइनस वन अपॉन R माइनस वन एंड हियर इट इज प्लस A R raised to the power K. Now we can take LCM here. यहाँ हम LCM ले सकते हैं. यहाँ upon में कुछ नहीं है, means what? Here it is 1. तो यहाँ हमने AR raised to the power K minus A, means इस A का अंदर multiplication कर दिया, plus AR raised to the power K में हमने R minus 1 का multiplication किया. So and in denominator it is R minus 1. Why is it so? ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि R minus 1 और 1 का LCM R minus 1 हुआ. अब जब हम इसको देखते हैं तो यहाँ और यहाँ इन दोनों जगह से हमको AR raised to the power K कॉमन मिल रहा है. तो AR raised to the power K हमने कॉमन लिया यहाँ, तो बचा क्या, यहाँ से 1 प्लस वहाँ से R माइनस 1, R माइनस 1. तो ये 1 से 1 कैंसिल हो गया, प्लस A उसके साथ है अपॉन में R माइनस 1. जब हम इसको सॉल्व करते हैं फर्दर, देन व्हाट इट विल बिकम, सी after this we have to solve it here. See what we can do here, we can multiply this R with this R raised to the power K. So this will become AR raised to the power K plus 1. Agar ye base same hoti hai, yahan kuch nahi hai, means power mein 1 hai, to base same hai to power add ho jati hai. R ki power K aur R ki power 1 ka into hoga, to R ki power kya ho jayegi, K plus 1 plus A अपॉन आर माइनस वन. नाउ यू कैन सी दैट ए इज कॉमन हियर, सो ए इज टेकन कॉमन. द रिमेनिंग पार्ट इज आर रेज टू द पावर के प्लस वन, आर रेज टू द पावर के प्लस वन माइनस वन अपॉन आर माइनस वन. देखिए ये आपके RHS में है क्या? यस इट इज गिवन इन आवर RHS. So we may write here that it is equal to RHS. So because P of K plus 1 is true, therefore what we can conclude? Therefore we can conclude that P of N is true statement. True statement by PMI, principle of mathematical इंडक्शन से ये ट्रू स्टेटमेंट ट्रू हो गया, जहां पर एन एलिमेंट है कैपिटल एन का. सो दिस क्वेश्चन नंबर 12 इज ओवर. नाउ सी क्वेश्चन 13, इट इज 1 प्लस 3 अपॉन 1 अप टू क्वेश्चन नंबर 12. इट वाज एडिशन देयर, लेकिन यहां से ये मल्टीप्लीकेशन में दिए सारी टर्म्स. अभी तक हमने जो क्वेश्चन किए थे उसमें यहां पर बीच में प्लस होता था, लेकिन ये जो क्वेश्चन है इसमें सारी टर्म्स मल्टीप्लीकेशन में है. दिस यू हैव टू रिमेंबर, ये आपको ध्यान रखना है कि हेयर इट इज इन मल्टीप्लीकेशन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल इन सॉल्यूशन, लेट पी ऑफ एन इज सच दैट 1 प्लस 3 अपॉन 1 इंटू 1 प्लस 5 अपॉन 4 इंटू 1 प्लस 7 अपॉन 9 इंटू एंड सो ऑन एंड देन 1 प्लस
2n plus 1 upon n square, that is equal to n plus 1 whole square. So let for n is equal to 1, P of 1 is such that 1 plus 3 upon 1, that is equal to 1 plus 3, so it will be equal to 4 only. And in RHS, what we have to do? In RHS, we have to put 1 in place of n. So it is 1 plus 1 whole square. In place of n, we are putting 1. So 1 plus 1 whole square, that is equal to 4. 2 square is 4. So up to here, we have solved LHS, and that it is RHS. So 4 is equal to 4 means LHS is equal to RHS. Therefore, we can say, because LHS is equal to RHS, therefore P of 1 is true. P of 1 jo hai wo true prove ho gaya. Now after that, what we can do? Let for n is equal to k, it is assumed, here k is element of positive integer, this you have to write, which is element of positive integer. It is assumed that P of k is such that, P of k is such that 1 plus 3 upon 1 into 1 plus 5 upon 4 into 1 plus 7 upon 9 and so on into 1 plus 2n plus 1 upon n square. But in place of n, what we have to write? We have to write k here. So 2k plus 1 upon k square is equal to k plus 1 whole square. This we have to consider as first equation. Ye humko फर्स्ट इक्वेशन कंसीडर करनी पड़ेगी. नाउ एज्यूम दैट पी ऑफ के इज ट्रू. इट इज एज्यूम दैट पी ऑफ के इज ट्रू, ये हमने माना. अब नाउ लेट फॉर एन इज इक्वल टू के प्लस वन, वी शैल प्रूव दैट, ये हमको प्रूव करके बताना है. अब यहां पर वी शैल प्रूव दैट पी ऑफ के प्लस वन इज ट्रू, ये हमको ट्रू प्रूव करके बताना है. तो इसके लिए हमको पी ऑफ के प्लस वन लिखना है. मीन्स यहां पर हम क्या करेंगे, एक टर्म आगे तक जाएंगे इसमें, तो वन प्लस थ्री अपॉन वन, 1 प्लस 5 अपॉन 4, 1 प्लस 7 अपॉन 9 एंड सो ऑन. एंड आफ्टर दैट 1 प्लस 2k प्लस 1 अपॉन k स्क्वायर, और इसके बाद वाली टर्म हमको n इज इक्वल टू k प्लस 1 रख करके यहां पर निकालनी होगी. तो इसको मैं रफ में आपको सॉल्व करके बताता हूँ. अगर यहाँ हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये 1 प्लस तो एज इट इज है, 2 के साथ में हमको क्या करना पड़ेगा, k प्लस 1 लिखना पड़ेगा, और प्लस 1 उसके बाद है, n की जगह पर k प्लस 1 रखा है इसमें हमने, और अपॉन में इसके अपॉन में क्या लिखेंगे, n की जगह पर k प्लस 1, सो k प्लस 1 होल स्क्वायर. दिस वी हैव टू प्रूव, सो सॉरी दिस वी हैव टू राइट इन आवर LHS पार्ट. सो इट विल बी 1 प्लस 2k प्लस 2 प्लस 1 अपॉन k प्लस 1 होल स्क्वायर. सो इट विल बी इक्वल टू 1 प्लस 2k प्लस 3 अपॉन k प्लस 1 होल स्क्वायर. दिस वी हैव टू राइट इन लास्ट एज अ लास्ट टर्म. सो एज अ लास्ट टर्म I am writing 1 plus 2k plus 3 upon k plus 1 whole square.
इज इक्वल टू, और यहाँ पर हमको n की जगह पर k प्लस वन, अगर केवल यहाँ पर हमको n इज इक्वल टू k प्लस वन पुट करना होता है, सो k प्लस वन प्लस वन दैट इज k प्लस टू, सो वी हैव टू प्रूव k प्लस टू होल स्क्वायर, दिस वी हैव टू प्रूव k प्लस टू होल स्क्वायर. नाउ आई एम कंसीडरिंग LHS ऑफ दिस इक्वेशन, सॉरी दिस स्टेटमेंट. LHS इज इक्वल टू 1 प्लस 3 अपॉन 1, 1 प्लस 3 अपॉन 1 इंटू 1 प्लस 5 अपॉन 4 इंटू 1 प्लस 7 अपॉन 9 एंड सो ऑन, देन 1 प्लस 2 के प्लस 1 अपॉन के स्क्वायर, 2 के प्लस 1 अपॉन के स्क्वायर एंड आफ्टर दैट व्हाट इट इज, इट इज 1 प्लस 2 के प्लस 3, 1 प्लस 2 के प्लस 3 अपॉन के प्लस 1 होल स्क्वायर. दिस इज द पार्ट के प्लस 1 होल स्क्वायर. सो अप टू हियर वी कैन राइट फ्रॉम इक्वेशन 1, सी दिस कंप्लीट इज आवर इक्वेशन 1. यहां तक का पार्ट हम इक्वेशन 1 से क्या लिख सकते हैं, k प्लस 1 का होल स्क्वायर. सो नाउ वी मे राइट फ्रॉम इक्वेशन 1, फ्रॉम इक्वेशन 1 इट विल बिकम k प्लस 1 होल स्क्वायर, इट विल बिकम k प्लस 1 होल स्क्वायर. सो नाउ व्हाट इट इज, 1 प्लस 2 के प्लस 3 एंड इन डिनोमिनेटर के प्लस वन होल स्क्वायर. सो वी कैन टेक एलसीएम हियर, यहां हम एलसीएम ले सकते हैं. सो आफ्टर टेकिंग एलसीएम इट विल बिकम के प्लस वन होल स्क्वायर एंड इन ब्रैकेट इट इज के प्लस वन होल स्क्वायर प्लस टू के प्लस थ्री, क्योंकि यहां वन के अपॉन में कुछ नहीं है, मीन्स डिनोमिनेटर में वन है, तो यहां के प्लस वन का होल स्क्वायर हमने एलसीएम लिया. तो ये 1 के टेबल में k प्लस 1 होल स्क्वायर विल बी k प्लस 1 होल स्क्वायर टाइम्स, सो दैट्स वाई k प्लस 1 होल स्क्वायर इज मल्टीप्लाइड विद 1, सो इट विल बिकम k प्लस 1 होल स्क्वायर प्लस देन k प्लस 1 होल स्क्वायर इज डिवाइडेड, दिस इज डिवाइडेड बाय दिस k प्लस 1 होल स्क्वायर, इट विल बी कैंसल्ड. सो 1 इज द टर्म, 1 इंटू 2 के प्लस 3 इज 2 के प्लस 3 ओनली, इट इज एज इट इज. नाउ हियर दिस डिनोमिनेटर इज कैंसल्ड बाय दिस न्यूमरेटर, so here we have to apply a plus b whole square formula, so it will be equal to k square plus 2k plus 1, because a square means in place of a k is there, so k square, 2ab means 2 into k into 1 that will be equal to 2k, plus b square means 1 square that is equal to 1 plus 2k plus 3, and denominator is already finished, so now we can write it k square प्लस 4k प्लस 4, व्हाट इट इज k स्क्वायर प्लस 2k, प्लस 2k मींस प्लस 4k प्लस 4, सो नाउ यू मे राइट इट k स्क्वायर प्लस 2 इंटू k इंटू 2 प्लस 2 स्क्वायर, तो a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस b स्क्वायर दैट इज इक्वल टू a प्लस b होल स्क्वायर और k प्लस 2 होल स्क्वायर विच इज इक्वल टू आवर RHS. So here also our PK plus 1 is true. So we may write, because PK plus 1 is true, therefore P of N is true statement. Is true statement by principle of mathematical induction. So up to here only we conclude this question number 13, and thanks a lot for watching our channel Sandipani Higher Secondary School Rajoda, and please do subscribe it, like it and share it as much as possible, and do study in a proper manner, apply the formula in a correct manner, and things to be remembered is to remember all the formulae, which is very important. So it is over now.